अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, सब कैसे हैं। आई होप आप सब ठीक होंगे। आज की जो मेरी वीडियो का टॉपिक है जिंजर टी यानी कहवा, जिसके लिए हमें 2 से 3 लौंग चाहिए, 3 से 4 इलायची। मेरे पास छोटी है तो मैंने 3 से 4 ली है। आप लोग बस अगर बड़ी है तो आप 2 ले लें। हमें थोड़ी सी चाहिए दालचीनी और 1 इंच अदरक का टुकड़ा। ये जो मैं टी बना रही हूँ 2 बंदों के लिए बना रही हूँ। अगर आप लोगों ने ज़्यादा बनानी है तो आप इसकी क्वांटिटी को हर चीज़ की बढ़ा सकते हैं। अच्छा, ये जो टी है ये कफ फीवर और फ्लू के लिए बहुत बेहतरीन है। सर्दियाँ आ गई हैं जिससे फ्लू फीवर और काफ़ी आम हो गया, आजकल हो भी रहा है बहुत ज़्यादा। तो ये आप लोग पिए, आपको इंशाल्लाह फिर अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। डेली किसी भी टाइम वैसे दिन में पी सकते हैं, लेकिन मैं ये कहूँगी रात को सोने से पहले लाजमी एक बार 1 कप पिए। ये दिन में 1 कप। ये सिर्फ कफ और फीवर या फ्लू के लिए नहीं बल्कि वो शुगर कंट्रोल करने के लिए भी बहुत अच्छा है। और जिंजर में ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती है, एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है जो आपके कोलेस्ट्रॉल को भी सही रखता है। और ये जो टी होगी ये आपके वेट को भी ना मेंटेन रखेगी। यानी कि मैं ये नहीं कह रही वेट कम हो जाएगा, लेकिन वेट को ना आपके कंट्रोल में रखेगी। जो आपका वेट होगा ना वही रहेगा। मेरी आदत थी पहले, मैं ये इसको डेली पीती थी, लेकिन अब मैंने फिर स्टार्ट किया, बीच में छोड़ दी थी। मीडियम आपने फ्लेम रखना है और हर चीज़ को बीच में ऐड कर देना है, ठीक है। इसमें 1/3 टीस्पून टर्मरिक भी जाएगी, वो भी। ये स्किन के लिए भी बहुत अच्छी ड्रिंक है और फ्लू वगैरह के लिए भी तो बहुत ही बेहतरीन है। तो इसको आप लोगों ने लास्ट में ट्राई करना है और डेली पीना है, ताकि जिनको फ्लू का मसला रहता है सर्दियों में जिस तरह मैं हूँ, तो ये फ्लू होना अच्छी बात नहीं है। उससे बहुत ज़्यादा हेयर फॉल भी हो जाता है। तो मैं यही कहूँगी ये वाली टी पीना स्टार्ट कर दें ताकि उनका हेयर फॉल होना है ना कम हो जाए। तो ये देखिए जी, इस फ्लेम में जब आएगा तो अब आपने 5 मिनट इसको अच्छे से पकाना है ताकि हर चीज़ का असर कहवे में आ जाए। हाफ़ लेमन इसमें हम ऐड करेंगे। जो फर्स्ट टाइम पिएंगे ना उनको इसका टेस्ट इतना ख़ास नहीं है, लेकिन दवाई समझ के पी लें। और हाफ़ टी स्पून आप लोग इसमें हनी भी ऐड कर सकते हैं। वो मैंने देखिए यहाँ पे ऐड किया क्योंकि बाद में मतलब ऐड करना है, इसके बीज ही नहीं ऐड करना। जब आपने इसको कर लेना ना, पका लेना अच्छी तरह 5 मिनट, फिर आप लोगों ने इसको ऐड करना है। अब वेट करते हैं 5 मिनट का। ये कहवा आपकी स्किन के लिए भी बहुत अच्छा होगा क्योंकि और भी चीज़ों के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन कफ और फीवर फ्लू के लिए बहुत ही बेहतरीन है। ये देखिए जी, हाफ लेमन आपने ऐड करना है इसमें, और हनी भी ऐड कर सकते हैं। वो मैंने नहीं यहाँ ऐड किया क्योंकि यहाँ पे है नहीं था। ये देखें जी, इसको आप डेली रात को सोने से पहले पी लें ताकि आपको अच्छे रिज़ल्ट इससे मिले, फ्लू और फीवर वगैरह से बच के। आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई तो ज़रूर लाइक करें और इसको ट्राई भी करें, घर वालों को भी बुलाएं और आगे शेयर भी करें और इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो करें। मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।